नमस्कार दोस्तों, दिस वीडियो फॉर बेस्ट हेल्थ टिप्स। काली खांसी आमतौर पर बच्चों और बड़ों को प्रभावित करता है। कैसे पाएं काली खांसी से छुटकारा? आपको लेना है भुनी हुई फिटकरी 2 ग्रेन यानी 1 रत्ती 2 चम्मच चीनी में मिलाकर दिन में 5 बार खिलाएं। बड़ों को दोगुनी मात्रा में दें। यदि बिना पानी के ना ले सके तो ऊपर से 1-2 घूंट गर्म पानी पिलाएं। इसका सेवन करने से 5 दिन में ही काली खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। ऐसी हेल्दी टिप्स देखने के लिए मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।